आज मैं सभी दोस्तों को, जितने भी लोग हमारे संसार में हैं, उनको एक ऐसी विधि बताने जा रहा हूँ जिसमें मोस्टली लोगों को कफ, कोल्ड, साइनस, स्नोरिंग, डिप्रेशन, टेंशन रहता है। तो उसके लिए सिर्फ एक ही थेरेपी के ऊपर हमने काम किया है। उसी एक थेरेपी के साथ हम नेचुरल वे से ठीक हो सकते हैं। वो नेचुरल थेरेपी ना तो हमारे लिए कोई साइड इफ़ेक्ट पैदा करती है, ना ही हमारे शरीर के लिए कोई हार्मफुल है, और है भी बहुत इजी। और आयुर्वेद में इस चीज़ के लिए हमें बहुत सारी ऐसी कुदरत में चीज़ें दी गई हैं जिनका हम इस्तेमाल करके इस थेरेपी को हम यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए हमने एक तेल तैयार किया है जिस को पेन ऑयल जो हम एज ए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ माइग्रेन, साइनस, स्नोरिंग, डिप्रेशन और टेंशन को भी हम इससे दूर कर सकते हैं। इस थेरेपी को करने के लिए हमें क्या चाहिए, ये पेन ऑयल, और पेन ऑयल के इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो उससे पहले मैं बताना चाहता हूँ। इस पेन ऑयल में जो इंग्रेडिएंट हमने यूज़ किए हैं, इसमें क्लोव ऑयल जो आपको आम मिल जाता है, नीलगिरी का तेल जो आम मिल जाता है, उसमें जायफल का तेल, जैवित्री का तेल, अश्वगंधा तेल, सिनेमन, जिंजर ऑयल, अदरक का तेल, ये सारे तेलों के साथ इस तेल को बनाया गया है। इसके साथ हमने नेचुरल ड्रॉप तैयार किया है। इस नेचुरल ड्रॉप में भी जो है 5 इंग्रेडिएंट्स हैं, ठीक है जी। तो इन 5 इंग्रेडिएंट्स में क्लोव है, जिंजर है, नटमेग है, मेसी है, पिपरामिंट है। तो इनको अलग अलग कैसे यूज़ करना है, एक साथ एक विधि के साथ हमने इनको कैसे यूज़ करना है, आइए हम समझते हैं। हमारे साथ कुछ लोग बैठे हुए हैं। मेरे साथ डॉक्टर एकता हैं, डॉक्टर राहुल हैं जो एक्यूप्रेशर में भी हैं। हम आयुर्वेद की इस नई जो हमने इस प्रणाली को हमने जो अपनाया है और इसको किस ढंग से हमने करना है, हमें सबसे पहले चाहिए कॉटन। कॉटन के हमने बर्ड्स बनाने हैं। इस बर्ड्स के साथ हमने इस थेरेपी को करना है जिससे साइनस, स्नोरिंग, डिप्रेशन, टेंशन, कफ, कोल्ड सभी इस एक ही थेरेपी से ठीक होगा। तो इस थेरेपी को करने से पहले हमने क्या करना है, कॉटन लेना है, एक पैड। कॉटन पैड को ऐसे हमने रोल करना है, एक साइड पे रोल करना है हमने इसको। पहले सबसे पहले हमें इस बर्ड को बनाना सीखना है कि कॉटन को हमने एक साइड में रोल करके एक हमारी प्रॉपर ऐसे बर्ड बन गई है। तो दूसरी बर्ड को अब हमने बनाना है। इस बर्ड को अगर आप बनाना सीख लोगे तो उतनी ही ये थेरेपी आपको इजी होगी और उतना ही जल्दी आप अपने जो भी आपको प्रॉब्लम है, जो डिजीज़ भी है, साइनस है, स्नोरिंग है, डिप्रेशन है, टेंशन है, माइग्रेन है, उसको आप ठीक कर सकते हो। तो हमने जैसे ये बनाई हैं, तो हमने ध्यान दीजिए सबसे पहले इसको बनाने का, बहुत इजी है। ऐसे एक हमने पैड लिया, कॉटन का पैड लेके उसको रोल किया। रोल करने के बाद एक साइड पे, एक तरफ हमने इसको घुमाना है। तो अब एक चीज़ का ध्यान रखिए, सिंथेटिक कॉटन ना यूज़ करें। देशों विदेशों में मेरे पास ऐसे बहुत सारे पेशेंट हैं जिनका फ़ोन आता है, बहुत सारे इनसे लाभ भी लिया है, और लाभ उस वक्त हमको नहीं मिलेगा अगर हम सिंथेटिक कॉटन यूज़ करेंगे। सिंथेटिक कॉटन से आपको और प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। तो हमने क्या करना है, इसको डॉक्टर एकता मेरी साथ में थोड़ी सी हेल्प करेंगे। हमने 5 ड्रॉप्स, इसके 5 बूंदें हमने इसकी लेनी है। 5 बूंदें इसकी पेन ऑयल की और नेचुरल ड्रॉप की 2 बूंदें सिर्फ। तो इसकी ये 2 बर्ड हमने तैयार किए हैं। दो, ठीक है जी। तो
इनको आपने इनहेल करवाना है नोजल्स में, ठीक है जी। सर के लगाइए जरा। आपने सिंह साहब इसको इनहेल करना है नोजल्स में। आपने डीप इनहेल करना है, थोड़ा और अंदर कीजिए इसको। आ जाइए साइड पे। अब देखिए, हाँ बस आ जाइए आप। हाँ जी, आपने इसको लॉन्ग इनहेल करना है, डीप इनहेल करके स्टॉप करना है। सॉरी, डीप इनहेल करना है। डीप इनहेल जितना इनहेल करेंगे, इनहेल फ्रॉम नोज, एक्सहेल फ्रॉम माउथ। नाक से लंबी सांस खींचनी है और मुंह से सांस को छोड़ना है। और अंदर कीजिए इसको थोड़ा सा। जी शाबाश। अगर आप नाक को यहाँ से, नोज को यहाँ से प्रेस करेंगे तो उतना ही आपको मेडिसिन का इफेक्ट ज़्यादा मिलेगा। और जितना भी हमारी ब्लॉकेज है, ड्राइनेस है, ब्रेन ड्राइनेस जो हमें हो जाती है, ड्राइनेस को ये ख़त्म करेगी। अब इस विधि को हमने तब तक करना है जब तक आपको मेडिसिन का असर रहेगा, उसके बाद इसको निकाल देना है। और अमूमन इसको अगर आप रात को सोते वक्त करते हो और सुबह उठ के आप दोनों नाकों की नाभों में दोनों की तरफ आप बादाम रोगन, देसी घी या सरसों के तेल की 2-2 बूंदें अगर डालते हो, इस विधि को लगातार इस थेरेपी को 1 महीने तक इस विधि को अगर आप करते हो तो कोई भी ऐसी ताकत नहीं आपके साइनस को, माइग्रेन को, डिप्रेशन, टेंशन, इंसोमिया की जो प्रॉब्लम है, जिन लोगों को कफ कोल्ड की प्रॉब्लम है, हर वक्त नज़ला रहता है, ना ठीक हो। क्योंकि कुदरत के स्रोत से ये चीज़ें जितनी भी हमें भगवान ने दी हैं, नीलगिरी है, क्लोव ऑयल है, लौंग का तेल है, जायफल है, जैवित्री है, ये सारी ही चीज़ें इन चीज़ों को, इनके एंटी है, वो इनको ठीक कर देती है। तो आपने ऐसे बर्ड तैयार करना है कॉटन का। इसमें कुछ भी हमने सिंथेटिक नहीं यूज़ किया, कुछ भी आर्टिफिशियल नहीं हमने यूज़ किया। कॉटन भी जो है ये भी नेचुरल है। हाँ 1 मिनट जी। और इसके साथ जिनको माइग्रेन है, साथ में अगर 2 टाइम पे ग्रीन टी लेते हैं, 2 टाइम पे अगर ग्रीन टी लेते हैं, जिनको साइनस है, स्नोरिंग है, डिप्रेशन, टेंशन है, साथ में अगर 2 टाइम पे ग्रीन टी लेते हैं, तो मेरे हिसाब से 1 से 1.5 महीने के अंदर अंदर उनकी ये सारी प्रॉब्लम जो है वो ठीक हो जाती है। उनको कोई भी अदर मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है। डॉक्टर साहब, इनहेल करने से जी का जो टेस्ट है वो गले में आता है। जी जी जी, आपने जोर गले से नहीं लगाना, इस चीज़ का ध्यान रखिए। हाँ, वो उससे क्या होगा, इससे और भी है, जिनकी आईसाइड की भी अगर प्रॉब्लम है, आइज़ में जिनके पानी बहुत आता है, जहाँ आँखों में जलन होती है, तो वो भी उसमें भी आपको इजाफा मिलेगा, वो भी ठीक होती है। हाँ लीजिए जी। लंबी सांस लीजिए। तो लंबी लंबी आपने जितनी भी इसको लंबी सांस लेनी है, उसको स्टॉप कीजिए, कोशिश कीजिए उसको स्टॉप करने की। लंबी सांस लीजिए नाक से। हाँ जी, इसमें कई बार छींकें आती हैं, आंखों से आंसू आते, पानी आता है, तो वो आपकी सारी ही अंदर से जितना भी आपकी डस्ट है, जितने भी अंदर टॉक्सिन्स हैं, उन सभी को रिमूव करता है। ब्रेन से कनेक्टेड जितनी भी आपकी नसें हैं जिसमें ड्राइनेस आ जाती है, उन सब के लिए ये द बेस्ट है। नाक से सांस लीजिए और मुंह से सांस छोड़िए। नाक से सांस लेकर मुंह से सांस छोड़नी है।
10 से 15 मिनट की इस थेरेपी से आपको साइनस, स्नोरिंग, माइग्रेन, इन सभी से छुटकारा मिल सकता है। डॉक्टर राहुल, दोबारा बता रहा हूँ, 5 बूंदें हमने पेन ऑयल की लेनी है साइड पे, 5 बूंदें हमने पेन ऑयल की लेनी है, 2 बूंदें हमने नेचुरल ड्रॉप की लेनी है। तो इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो भी सारे ही नेचुरल स्रोत से, कुदरती स्रोत से लिए गए हैं, जिनमें लौंग का तेल है, जायफल का तेल है, जैवित्री का तेल है, इसमें आपका सिनेमन है, उसका तेल है। तो इसमें सारे कुदरती स्रोत यूज़ किए गए हैं, जिनके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं की गई, कोई भी आर्टिफिशियल या केमिकल बेस्ड ऑयल नहीं है। तो इस थेरेपी को आपने जब करना है, रात को सोने से पहले करना है। सुबह उठ के 2-2 बूंदें आपने, जहाँ तो बादाम रोगन की, सरसों के तेल की, देसी घी की, सर्दियों में हम देसी घी को अवॉइड करने के लिए बोलते हैं, आप बादाम रोगन की 2 बूंदें या 2-2 बूंदें आपने दोनों तरफ, नाक के दोनों तरफ में आपने डालनी है। तो इससे आपकी जो सूखी हुई नसें हैं, जिनकी वजह से आपको सर दर्द, माइग्रेन होता है, जिसकी वजह से यहाँ साइनस का, ये साइनस का एरिया है हमारा, साइनस के एरिया में जितना भी ये आपका रेशा है वो सारा सूख जाता है। हमारे पास अभी तक के जो केसेस आए हैं, जिन्होंने 2 बार भी ऑपरेट कराया, 3 बार भी ऑपरेट कराया साइनस का, ऑपरेट के बाद भी जिनको ठीक नहीं हुए हैं, इस थेरेपी से 1 या 2 महीने में उनको बिल्कुल इलाज, उनके बिल्कुल वो संभव हुआ है उनका ठीक होना। दूसरी बात, आप पहले 15-20 दिन इसको लगातार कीजिए, उसके बाद आप 1 दिन छोड़ के भी कर सकते हो, उसके बाद हफ्ते में 2 बार या 4 बार कर सकते हो। अगर हफ्ते में आप वैसे भी 1 बार करते हो तो जितनी डस्ट आपके अंदर जाती है वो सारी क्लीन हो जाती है। तो इस विधि से, इस थेरेपी से आप नेचुरल तरीके से माइग्रेन, साइनस, स्नोरिंग, डिप्रेशन, टेंशन जो है वो अपनी ठीक कर सकते हैं। अब निकाल दीजिए जी, हाँ निकाल दीजिए, जिनको आप काफ़ी असर जो है वो, लीजिए, सांस लीजिए, लंबी सांस लीजिए जी। अब निकालने के बाद कम से कम 5 से 6 बार लंबी सांस लेकर नाक से मुंह से छोड़िए, नाक से सांस लीजिए और मुंह से छोड़िए। डीप सांस लीजिए, डीप लीजिए सांस, स्टॉप कीजिए, वहां पे ऊपर जाकर स्टॉप कीजिए, और उसके बाद फिर धीरे धीरे मुंह से सांस छोड़िए। इसके बाद आप इतना फ्रेश फील करेंगे, जिनको भी अमूमन कफ कोल्ड रहता है बहुत अच्छा फील करते हैं, बेटर फील करते हैं। अब लंबी सांस लीजिए, नाक से लंबी सांस खींच के मुंह से छोड़िए। 2 मिनट कम से कम इसको करने के बाद, ये सोने से पहले अगर आप करेंगे तो आपके लिए बहुत एक राहत की नींद होगी, बहुत अच्छी राहत की, बहुत अच्छी नींद होगी। तो इस थेरेपी को आप नेचुरल लुक के विधि से, नेचुरल लुक के माध्यम से आप कर सकते हो। आप हमें नेचुरल लुक के वेबसाइट पे www.naturallook.in के ऊपर लॉगिन होके आप इस चीज़ की पूरी विधि को समझ सकते हो और उस पूरी विधि को आप हासिल कर सकते हो। इसको कैसे करना, एक तो ये बहुत ही सस्ता उपाय है, रेमेडी जो है ये बहुत ही सस्ती रेमेडी है, बहुत ही कोई ज़्यादा महंगी रेमेडी नहीं है। आप हज़ारों के हिसाब से ऑपरेट करवाते हो साइनस के, आप साइनस के ऑपरेट के कम से कम 15 से 20 हज़ार लोग लगा देते हैं, तो आप 500 से 600 रुपये का खर्चा नहीं आएगा 1 महीने की आपको इस रेमेडी से। तो आप इसको, जो कई बार कई जगह पे मुझे पेशेंट आते हैं कि हमने हज़ारों मतलब कि
रुपए लगा दिए, कई साल हो गए हैं, हमें माइग्रेन सर दर्द नहीं हट रहा हमारा, हमें साइनस नहीं हट रही, हमारे 2 ऑपरेट हो गए हैं। तो ये सब, लेकिन इस विधि से नेचुरल तरीके से, नेचुरल रेमेडी से ये संभव हो चुका है अभी। इनसे पूछा जाए कि इनको कैसा लग रहा है। हाँ, आपने इस विधि को किया, आपको कैसा, आपको कुछ ऐसा लगा हो कि इसमें बहुत ज़्यादा सेंसेशन हुई हो, या कुछ ऐसा आपको कैसा फील हो रहा है अब करने के बाद? आप अपनी बताइए। अच्छा फील हो रहा है, कोई ऐसा नहीं है कि हमें कोई साइड इफ़ेक्ट हुआ? साइड इफेक्ट होगा या कोई तकलीफ हुई हो। ओके, बड़े आराम से, बहुत आराम से। अच्छे ढंग से मर गई है और अच्छा भी लग रहा है, जैसे सांस पूरी क्लियर हो चुकी है। क्योंकि इसमें पिपरामिंट है जो आपको पूरी ठंडक, जिनको भी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है, गले की प्रॉब्लम है, उसमें भी इसको बेनिफिट मिलता है, निद्रा, जिनको अनिद्रा की प्रॉब्लम है। जी जी, आप बताइए सर। अच्छा लग रहा है, पहले से काफ़ी हल्का महसूस हो रहा है। जी लाइट, हम आपके पास आए थे, जी जी, इससे हल्का महसूस हो रहा है और एक अजीब सी किस्म की ठंडक सी महसूस हो रही है दिल दिमाग के अंदर। जी जी, फीलिंग्स जो है वो बड़ी कूल हो रही है। कूल हो रही है, क्योंकि इसमें जो कुदरती स्रोत हैं वो आपको ये सारी चीज़ों का बेनिफिट देते हैं कि आपकी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम, गले में अगर कोई है या यहाँ पर कुछ ब्लॉकेज है आपकी, उस ब्लॉकेज को क्लीन करता है ये। वैसे हम जब मेडिटेशन में जाते हैं जी, तो ये क्रिया करते हैं, नाक से सांस लेनी है, और मुंह से छोड़नी है। तो ये तो ऑलरेडी हम अनुलोम विलोम में, जब आयुर्वेद में हम बताते हैं जी कि हम, आप इस चीज़ को कीजिए, लेकिन साथ में इस थेरेपी से करने से आपकी 2 चीज़ें हो जाती हैं। हाँ, वो भी एक तो आपका अनुलोम विलोम हो गया, अनुलोम विलोम भी हो गया और मेडिकेशन भी हो मेडिकेशन भी होगी, तो इसके डबल बेनिफिट हैं। ये बहुत अच्छी बात आपने कही कि ये, इससे हमें 2 तरह के लाभ हैं। जी, थैंक यू। बहुत लाभदायक और बड़ी अच्छी लग रही है। हाँ, थैंक यू। रेगुलर करें जी जी जी, तो हम इससे काफ़ी फायदे ले सकते हैं। आज मैं भी आपको पहली बार मिल रहा हूँ, तो आपने ये मतलब की, तो आपको मतलब जब आपने बताया कि मैं पहले जब आया था, और अब मुझे काफ़ी राहत फील मतलब हो रहा है। जी जी, सबसे पहली बात ये है कि आपका जो वे ऑफ टॉक है जी जी जी, वो इतना अच्छा है कि आदमी आदत उसी से ठीक हो जाता है। जी ऐसा है। आयुर्वेद में सबसे पहले हम जब योगा करते हैं, तो अगर आप रेगुलर योगा करते हो तो सहजता आपके अंदर आती है, हाँ। सहजता आपके अंदर आती है। आप दूसरों को, उनकी जो डिजीज़ है उनको समझे। तो मेरे हिसाब से कोई इलाज लाइलाज नहीं है अगर आप आयुर्वेद के अंदर हो तो। अगर आप कुदरती स्रोतों के साथ में हो तो कोई ऐसी चीज़ें नहीं है जो लाइलाज ना हो। बहुत खुशी आपसे मिलकर डॉक्टर थैंक यू जी, साहब, थैंक यू बड़ा जी, अच्छा लगा। थैंक यू जी। और आपने भी पहली बार किया है सर। जी, डॉक्टर राहुल, आपने भी इस थेरेपी को आज पहली बार किए हैं। डॉक्टर राहुल जो हैं वो एक बहुत ही अच्छे एक्यूप्रेशर हैं। बहुत कम एज में इन्होंने बहुत अच्छे तजर्बे लिए हैं। तो हाउ टू फील डॉक्टर राहुल? जी एक्चुअल में ये अभी ये भी मैंने भी फर्स्ट टाइम ये थेरेपी ली है। अच्छा, फर्स्ट टाइम आपने? हाँ जी हाँ जी जी क्योंकि एक्यूप्रेशर से जो साइनस के हमारे पॉइंट है हाथों और पैरों पे, जी जी, ये पॉइंट जैसे हाँ जी हाँ जी, साइनस के ये, पॉइंट्स हैं। हाँ जी, तो इंटरनल जब ये मेडिसिन होगी और आफ्टर जब हम एक्यूप्रेशर एक्यूप्रेशर के जब पॉइंट करेंगे, जी जी, तो जो इस विधि का जो असर है वो वो 5 गुना ज़्यादा होगा। वाह जी वाह, जहाँ बिल्कुल सही कहा। क्योंकि एज ए प्रैक्टिकली आपने हमें इसे बताया। देखिए, आज की हमने इसमें विचारधारा में ना 2 चीज़ें हमने एक नई सीखी हैं। हमें तो वैसे ऑब्जर्वेशन करते रहना चाहिए जो हम दिनचर्या में करते हैं। जो सिंह साहब ने बात कही कि हम अनुलोम विलोम तो वैसे भी करते हैं, नाक से सांस लेना, मुंह से छोड़ना। उसके साथ अगर हम इस थेरेपी को करते हैं तो वो हमारे एक पंथ दो काज वाली बात होगी कि हमने डबल फायदा है उसमें, डबल बेनिफिट है। उसमें अब दूसरी बात, अब आते हैं अपने डॉक्टर राहुल जी की तरफ। तो इन्होंने कहा कि जैसे एक्यूप्रेशर के ये माहिर हैं, तो ये हमारे साइनस के जैसे पॉइंट ये बता रहे थे, तो ये साइनस के पॉइंट हैं हमारे। जिनको साइनस की प्रॉब्लम है हम तो बताते हैं उनको कि इनको प्रेस कीजिए, ठीक है जी, तो इनको प्रेस करने से आपका साइनस ठीक होगा। लेकिन अगर हम इस विधि के साथ, हम इस विधि को भी साथ में करते हैं, तो हमारे को इसका बेनिफिट जहाँ पर 2 महीने में, 1 महीने में होना है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू बॉडी अपनी अपनी प्रॉब्लम है। किसका साइनस बहुत ज़्यादा है, किसी का थोड़ा सा लो लेवल पर है, तो वो उतनी जल्दी रिकवर होगा। ठीक है, 100% होगा डॉक्टर साहब, 100%, क्योंकि जहाँ तक कि प्रैक्टिकली मैंने किया है जी जी उसको देख के लग रहा है, क्योंकि ये जब ये हमने प्रयोग किया जी
तो यानी कि बिल्कुल जैसे सिंह साहब जी ने बताया अभी अंदर ठंडक महसूस हो रही है। जी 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 और अब जब अब हम ताजी हवा जो ले रहे हैं, हम जी। अंदर सांस ले रहे हैं, जी तो एक बड़े ही अच्छे प्रेशर के साथ में फील हो रहा है अभी हमारे लंग्स के अंदर जी ये जो है हवा वो जा बिल्कुल। रही है। और इसका और बेनिफिट भी है जिनको ब्रीथलेस हैं, जिनके लिए, उनके लिए ये बहुत अच्छी चीज़ है। जी जी जिनको लंग्स की प्रॉब्लम है या जिनको ट्यूबरक्लोसिस है, उनके लिए भी बहुत अच्छी चीज़ है। वो साथ में अगर ग्रीन टी लें और ट्यूबरक्लोसिस में अगर वो 10 से 12 ग्लास पानी रोज़ लुकवार्म वाटर पिए, सुबह उठ के 3 ग्लास गुनगुना पानी पिए, तो उनके लिए ये भी बहुत अच्छी चीज़ है। और डायरेक्ट नेचुरल ड्रॉप अगर वो खाना खाने के बाद 2-2 4-4 इसके ड्रॉप्स गुनगुने पानी में लुकवार्म वाटर में लें, तो वो एक सोने पे सुहागा है उनके लिए। ठीक है जी। जी जी। अवेलेबिलिटी इसकी जी, आप अमेज़ॉन पे भी इसकी अवेलेबिलिटी है और इसकी अवेलेबिलिटी हमारी naturallook.in वेबसाइट के ऊपर भी है। आपको इजी अवेल हो सकती है ये चीज़ें। ठीक है जी। आप सब ने हमारा इस विधि में साथ दिया और हमें इसको लोगों तक पहुंचाने में आपने जो हेल्प की है, और स्पेशली मैं बुलंद चैनल को थैंक्स करूंगा। ये जो बुलंद चैनल परमिंदर मैम, परमिंदर बाथ जी, इसके हकदार हैं बधाई के कि वो लोगों तक इस मुहिम को, हर तरह की चीज़ों को, सेहत के लिए लोगों को उजागर कर रहे हैं और भी बहुत सारी समस्याओं के लिए लोगों को उजागर कर रहे हैं। थैंक यू। मैं आज बहुत ही उनका ऋणी हूँ कि बुलंद चैनल की पूरी टीम का, कि इन्होंने हमारे को इस लायक समझा कि हम लोगों तक सेहत की बातों को लोगों तक पहुँचा सके। बहुत बहुत धन्यवाद।